अस्सलाम वालेकुम, अफ़ज़ाल फ्रॉम यासीन रेफ्रिजरेशन। तो आज हमारे पास मशीन है एलजी डायरेक्ट ड्राइव वाली। डायरेक्ट ड्राइव देख सकते हैं। अच्छा, डायरेक्ट ड्राइव जो लोग इस्तेमाल करते हैं उनको भी शायद ना पता हो कि डायरेक्ट ड्राइव क्या होती है। मैकेनिक भाई जो हैं वो समझते हैं कि डायरेक्ट ड्राइव क्या होती है। डायरेक्ट ड्राइव बेसिकली ये इन्वर्टर टाइप में आती है और इसमें यानी कि जो मोटर लगी होती है वो गियर के बिल्कुल साथ शाफ्ट के साथ नीचे लगी होती है, यानी कि इसमें बेल्ट वाला सिस्टम नहीं होता। इसलिए ये मशीन ज़्यादा स्मूथ होती है, अच्छे से ये कपड़े वॉश करती है, स्पिन करती है और बहुत ज़्यादा स्मूथ होती है। और इसका जो कपड़े वॉश करने का जो प्रोग्राम होता है दूसरी मशीनों की निस्बत बहुत अच्छा होता है, ठीक है। लेकिन इसके थोड़े से ड्राबैक भी हैं पाकिस्तान के लिए, क्योंकि यहाँ पे हमारी बिजली या कुछ स्टेबल नहीं रहती। इसका जो पीसीबी होता है वो इन्वर्टर टाइप में होता है, जिस वजह से उसमें ज़्यादा कॉम्प्लिकेशंस आती हैं। लेकिन अगर आप सेफ्टी के साथ इसको यूज़ करें, कोई इस पर प्रोटेक्टर लगा के पीछे यूज़ करें तो इसमें मसला नहीं आता। ये मशीन आलमोस्ट 10 से 15 साल पुरानी है। मैंने देखी है डेट मेरे ख्याल में गेयर बॉक्स पे, क्योंकि इसका मैंने वो खोला हुआ था, इसका मसला था थोड़ा सा। ये आप देख सकते हैं मशीन हालत देख सकते हैं। देखिए नीचे किस तरह वो चेक करें, कोने में कचरा इकट्ठा हुआ। अच्छा, इसका ना ड्रम दिखाता हूँ। ये सूरत हाल है, ठीक है। और बेस भी दिखा दें ज़रा। ओके। अच्छा, ये वाली जो मशीन है ना, इसमें वो इसका फूल अलहदा से नहीं है और टब अलहदा से नहीं है, ये इकट्ठी ही है। एक ही चेक नट लगा हुआ होता है और वो हमें यानी इस हालत में मिला कि हमें वो काट के निकालना पड़ा और दोबारा वो नया बनवाना पड़ा। इसमें ये आउटसाइड में नट आता है और नट बनवाना पड़ता है। ये काम थोड़े कॉम्प्लिकेटेड ज़रूर होते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम हल कर लेते हैं। बाकी इंशाल्लाह इसको सर्विस करते हैं और उसके बाद आपको दिखाते हैं। तो फाइनली हमने सर्विस कर लिया इसको। टब की कंडीशन देख लें, बेहतरीन साफ़ हो गया। बहुत ज़्यादा इसके ऊपर रस्ट जमी हुई थी, क्योंकि ये टब क्लीनिंग इसकी नहीं हुई पहले, कभी खुली नहीं है, फ़र्स्ट टाइम खुली है। और वैसे भी टब क्लीनिंग मेरा नहीं ख्याल कि इसमें होती रही है, क्योंकि जिस तरह की इसमें रस्ट बनी हुई थी। क्योंकि एक चीज़ 10 साल 12 साल पुरानी है तो उसमें वो आहिस्ता आहिस्ता जमना शुरू हो जाता है और वो वक्त के साथ पक्का हो जाता है, उसको उतारना बड़ा मुश्किल हो जाता है। और ये बड़ा मुश्किल से ही साफ़ हुई है। और ये टब दिखा दें ज़रा, ठीक है। ये कहीं कहीं छोटे छोटे स्पॉट रह गए हैं। वजह ये है कि ये इतने इतने हार्ड हो चुकी थी ऊपर सारी लेयर कि हमें लग रहा था कि ये बड़ी मुश्किल उतरेगी, और जितनी उतारी है वो भी बड़ी मुश्किल उतारी है। तो इन चीज़ों से आप बचने के लिए क्या कर सकते हैं, आप मशीन की टब क्लीनिंग किया करें। करने का तरीकाकार बड़ा आसान है। मैंने पहले भी बताया कि आपने वाटर लेवल फुल पे रखना है, वॉश टाइम दें पहले, सिर्फ वॉश टाइम, उसके बाद वो बंद हो जाएगी मशीन। उसके बाद दोबारा उसको वॉश टाइम दें, उसके बाद रिंस कर दें। बस आपका मशीन जो है तकरीबन आधा पौना घंटा उसको घुमाएगी अंदर, क्योंकि एक मंथ के अंदर इतनी को मट्टी ख़ास इकट्ठी नहीं होती, ना वो पक्की तरह जमती है जो कि मशीन रेगुलर यूज़ होती है, तो वो बड़ी इजीली निकल जाती है। सबसे अहम बात, वीडियो मैंने पंजाबी छोड़ के उर्दू में क्यों शुरू कर दिया। वीडियो में मिक्स बनाया करूँगा, पंजाबी में भी उर्दू में भी, क्योंकि लोगों के कमेंट्स आते थे कि आप उर्दू में बनाया करें, हमें पंजाबी की समझ नहीं आती। और वाकई बहुत से ऐसे लोग हैं जिनको पंजाबी की वाकई समझ नहीं आती। उर्दू बोलना मेरे लिए मुश्किल है, क्योंकि मेरी मादरी ज़बान पंजाबी है। जो बंदे का अपनी ज़बान पे गिरफ्त होती है ना बंदे की, वो दूसरी ज़बान पे कभी भी नहीं हो सकती। बाकी शायद दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।